बंदर और तोते की कहानी। एक समय की बात है। एक हरे भरे जंगल में एक चालाक बंदर और एक समझदार तोता रहते थे। दोनों अच्छे मित्र थे और अक्सर एक दूसरे से मिलकर बातें किया करते थे। बंदर बहुत चंचल और जिज्ञासु था। वह कभी इधर कूदता, कभी उधर। दूसरी ओर तोता शांत स्वभाव का था और हर बात को सोच समझ कर करता था। वह पेड़ों पर बैठकर सबका अवलोकन करता और अच्छी बातें सीखता। एक दिन बंदर ने एक सुंदर फल देखा जो नदी के उस पार एक पेड़ पर लटका हुआ था। वह फल बहुत ही लाल और रसदार दिख रहा था। बंदर को उसे खाने का मन हुआ, लेकिन नदी बहुत गहरी थी। बंदर ने तोते से कहा, मित्र, मुझे वो फल खाना है, पर नदी पार कैसे करूं? तोते ने मुस्कुराते हुए कहा, बिना सोचे समझे कोई काम करना ठीक नहीं। पहले देखो, नदी में मगरमच्छ है। वह फल जरूर किसी चालाकी का हिस्सा होगा। बंदर ने तोते की बात अनसुनी कर दी और छलांग लगाकर नदी पार करने लगा। जैसे ही वह बीच नदी में पहुंचा, एक मगरमच्छ ने उसे देख लिया और उसकी ओर बढ़ा। बंदर घबरा गया और तेजी से वापस तैरकर किनारे आ गया। तब तोता बोला, मित्र, यही मैं कह रहा था। हमें हर काम सोच समझ कर करना चाहिए, नहीं तो जान भी खतरे में पड़ सकती है। बंदर ने शर्मिंदा होकर तोते से माफी मांगी और कहा, तुम सही कहते हो, मुझे तुम्हारी बात मान लेनी चाहिए थी। बंदर और तोते की कहानी। एक समय की बात है। एक हरे भरे जंगल में एक चालाक बंदर और एक समझदार तोता रहते थे। दोनों अच्छे मित्र थे और अक्सर एक दूसरे से मिलकर बातें किया करते थे। बंदर बहुत चंचल और जिज्ञासु था। वह कभी इधर कूदता, कभी उधर। दूसरी ओर तोता शांत स्वभाव का था और हर बात को सोच समझ कर करता था। वह पेड़ों पर बैठकर सबका अवलोकन करता और अच्छी बातें सीखता। एक दिन बंदर ने एक सुंदर फल देखा जो नदी के उस पार एक पेड़ पर लटका हुआ था। वह फल बहुत ही लाल और रसदार दिख रहा था। बंदर को उसे खाने का मन हुआ, लेकिन नदी बहुत गहरी थी। बंदर ने तोते से कहा, मित्र, मुझे वो फल खाना है, पर नदी पार कैसे करूं? तोते ने मुस्कुराते हुए कहा, बिना सोचे समझे कोई काम करना ठीक नहीं। पहले देखो, नदी में मगरमच्छ है। वह फल जरूर किसी चालाकी का हिस्सा होगा। बंदर ने तोते की बात अनसुनी कर दी और छलांग लगाकर नदी पार करने लगा। जैसे ही वह बीच नदी में पहुंचा, एक मगरमच्छ ने उसे देख लिया और उसकी ओर बढ़ा। बंदर घबरा गया और तेजी से वापस तैरकर किनारे आ गया। तब तोता बोला,